तो दोस्तों आज मेरे पास है अमेजोन से मंगाया हुआ अमेजोन बेसिक्स का गेमिंग कीबोर्ड। काफी सिंपल सी डिजाइन है बॉक्स की। तो चलो इसे ओपन करते हैं। बॉक्स को ओपन करने पे सबसे पहले तो एक यूजर मैनुअल मिलता है। इसके बाद बॉक्स में है कीबोर्ड एंड रिस्ट पैड की बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी है एंड ये लाइट वेट है और प्लास्टिक का बना हुआ है। अभी बारी आती है कीबोर्ड की। तो कीबोर्ड दिखने में काफी सिंपल है। अमेजोन बेसिक्स की इस पे ब्रांडिंग की गई है। ये एक फुल साइज कीबोर्ड है। इसमें 104 कीज आती है एंड इसके जो स्विचेस है वो मेम्ब्रेन स्विचेस है एंड इसकी जो कीज है उनकी क्वालिटी भी काफी अच्छी है। एंड अगर बात करें इसकी केबल के बारे में तो इसकी जो लेंथ है वो 1.3 मीटर है, बट ये ब्रेडेड केबल नहीं है। एंड कीबोर्ड का लुक है वो काफी अच्छा है एंड पीछे में भी काफी सही लुक है कीबोर्ड का। एंड अगर साउंड टेस्ट की बात करें तो और अगर रिस्ट पैड अटैच करना हो तो कीबोर्ड रखो, उसके सामने रिस्ट पैड रखो, हो गया कनेक्ट। मैग्नेटिक रिस्ट पैड है ये, जिससे कि हटेगा नहीं हाथ रखने पे। कीबोर्ड को मैंने पीसी से कनेक्ट कर दिया है और गेमिंग कीबोर्ड और आरजीबी लाइट ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता। बट इसमें हमें एक ही लाइट इफेक्ट मिलता है, वो है रेनबो इफेक्ट, जिससे कि हम चेंज नहीं कर सकते। हाँ ऑन ऑफ कर सकते हैं, उसका बटन यहाँ पे दिया गया है। और ये बैकलिट कीबोर्ड है जिसमें कि कीज का जो प्रिंट होता है वो सेमी ट्रांसपेरेंट होता है, जिसकी वजह से आरजीबी लाइट इसके थ्रू साइन कर सकती है, जो कि अंधेरे में कीबोर्ड को काम लेते वक्त काफी यूजफुल होती है। तो अगर कीबोर्ड अच्छा लगा हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से कर सकते हो। एंड वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो ऐसी और वीडियोस के लिए। और मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।